फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल फ़ायदे की बातें में। आज मैं आपको बताने वाली हूँ सर्दी खांसी के लिए बहुत ही असरदार उपाय। ये बहुत इजीली आपके किचन में अवेलेबल होती है और 100% सेफ़ है। इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है। सर्दी खांसी तो आम बात है, हर किसी को हो जाती है। तो हम लोग बाहर की दवाई खा लेते हैं और इससे हमारे हेल्थ पे बहुत असर होता है। इसके बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं। तो आज मैं आपको बताने जा रही हूँ, बहुत ही इजीली आप बना सकते हो और बहुत ही आसान तरीके से इसे इस्तेमाल कर सकते हो। वैसे तो हमारे किचन में बहुत सारी चीज़ें ऐसे हैं कि उसे हम इस्तेमाल करके सही तरीके से सर्दी खांसी को दूर कर सकते हैं। उसमें से मैं आज आपको एक नुस्खा बताने वाली हूँ जो कि बहुत ईजिली आप बना सकते हो। उसके लिए हमको चाहिए सरसों का तेल, लहसुन और अजवाइन। तो चलिए मैं अभी इसको किस तरीके से कितने क्वांटिटी में लेना है और कैसे बनाना है मैं अभी आपको बताती हूँ। तो चलिए हम देखते हैं इसको किस तरीके से बनाना है। बस आपको 4 चम्मच सरसों का तेल लेना है। 4 चम्मच सरसों का तेल में आपको 5 कलियां लहसुन की डालनी है। लहसुन को थोड़ा क्रश कर लीजिएगा, बहुत इजीली इसमें घुल जाएगा। थोड़ा सा ऐसे क्रश कर लें, ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा सा ऐसे क्रश कर लें। 4 चम्मच सरसों के तेल में 5 कली लहसुन की थोड़ा सा ऐसा क्रश कर लिया। इसको हम इसमें डाल देते हैं और अजवाइन लेना है। अजवाइन आपको बस आधा चम्मच लेनी है। आधी चम्मच अजवाइन इसमें डाल लेनी है। गरम कर देना है। तो हमने लिया था 4 चम्मच सरसों का तेल, 4-5 कलियां लहसुन की और हाफ चम्मच ये अजवाइन। बस इसको धीमी आंच पे गरम करना है। ये ब्राउन कलर होने तक लहसुन आप इसको गरम कर लीजिएगा और उसके बाद ठंडे होने के बाद कोई भी एयर टाइट कंटेनर में डाल के आप स्टोर करके कभी भी घर में किसी को भी सर्दी होगी, चाहे बच्चे हो, बड़े हो, बुजुर्ग हो, हर किसी को आप इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आपके पास ज़्यादा टाइम है तो जब चाहिए तभी भी आप फ्रेशली इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। फ्रेशली बना के थोड़ा थोड़ा, जितना कि मैंने अभी थोड़े से क्वांटिटी में आपको दिखाया, तो इसी तरीके से आप भी बना सकते हो। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में बना के आप डिब्बे में स्टोर करके रख सकते हैं। देखिए अब गरम हो रहा है। ये ब्राउन कलर, गार्लिक थोड़ा ब्राउन होने तक इसको गरम कर लीजिएगा। उसके बाद ठंडा करके डिब्बे में स्टोर करके रख लेना। और इसको इस्तेमाल करने का तरीका भी मैं अभी बताऊंगी आपको। देखिए गरम हो गया है अभी हमारा तेल। इसको कैसे इस्तेमाल करते हैं मैं अभी बताऊंगी आपको। ये ठंडा होने के बाद बच्चों को, बड़ों को, किसी को भी आप इस्तेमाल कर सकते हो। हथेलियों पे आपको इसे लगाना है अच्छे से। हथेलियों पे, पैर की तलवों में, गले, गर्दन, छाती, पीठ अच्छे से मसाज कर लेना है। बड़े हो तो थोड़ा सा मसाज कर लीजिए, बच्चों को बस मसाज नहीं करना है। हल्के हाथों से ऐसे जेंटली मसाज करके लगा के सॉक्स पहना के बच्चों को सुला दें। और बड़े भी सॉक्स पहन के सो सकते हैं। अगर खांसी आपको ज़्यादा है तो गले में कॉटन का कोई भी एक कपड़ा टाई करके सोने से बहुत आराम मिलेगा। और ये 2 से 3 दिन करेंगे आप तो सर्दी खांसी 100% आपकी चली जाएगी। ठीक है। और उसके साथ आपको गर्म पानी लेना है। ये करने के बाद नुस्खा सवेरे या शाम को जब भी आपके पास टाइम है कर सकते हैं। उसमें आधा चम्मच नमक, मैंने 1 गिलास पानी लिया है गर्म पानी, तो उसी हिसाब से मैंने नमक लिया है। आप जितना भी ले सकते हैं, आप अपने हिसाब से पानी और अपने हिसाब से नमक ले सकते हैं। इससे आपको गरारा करना है सुबह और शाम। हो सके तो स्टीम भी अगर 2 टाइम अगर लेंगे आप, सवेरे और शाम, सादे पानी में पानी गर्म करके स्टीम लेंगे और साथ साथ ये भी करेंगे सुबह शाम, तो बहुत ही आराम मिलेगा। अगर बाहर जाने वाले सुबह नहीं कर सकते हैं तो शाम को सोने से पहले इसको करके हाथों में अच्छे से मल के और पैरों में, छाती, पीठ, गले, गर्दन अच्छे से इसको मल के सो जाइए। 2 से 3 दिन कीजिएगा। 100% मैं आपको बताऊंगी कि बहुत ही इफेक्टिव है। आपकी सर्दी और खांसी एकदम से छू हो जाएगी। ये बहुत ही असरदार है। हम भी घर में इसे इस्तेमाल करते हैं। इससे कोई साइड इफेक्ट नहीं है। तो बहुत मैंने देखा है, बहुत मेरे फ्रेंड्स को भी मैंने बताया है, उन्होंने भी आजमाया है। तो हम भी इसे घर में इस्तेमाल करते हैं। बहुत ही इफेक्टिव है, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा।
और ट्राई करने के बाद मुझे कमेंट दीजिएगा कि कैसा लगा आपको। तो अच्छा लगा तो आगे वीडियो को शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और बहुत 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 बार मेरा वीडियो देखिएगा। थैंक यू सो मच। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए, अपनों का ख्याल रखिए। स्टे हेल्दी गाइज।